बच्चों आज बॉन फायर नाइट है और तुम लोग को कुछ भी खाना हो तो उधर है स्टॉल। अगर तुम लोग को एक्टिविटीज करना है, कोई भी गेम्स में पार्टिसिपेट करना है, उधर है। और फायर पीछे की तरफ है। ओके मैम। रोहन सुनो ना, ये मिश्रा सच में स्कूल छोड़ रहा है क्या? हाँ यार, मैंने बात किया मिश्रा से, वो पोपट से परेशान होके स्कूल छोड़ रहा है। हाय रानी। हाय रोहन। मिश्रा सुन ना, हम लोग सबके साथ घूमना, आज ऐसे भी तेरा लास्ट फंक्शन है स्कूल में। ठीक है। मिश्रा, क्या तुम सच में स्कूल छोड़ के जा रहे हो? मिश्रा, हम तुम्हारे लिए कॉफी लाए हैं, प्लीज हमको माफ कर दो। अपना कॉफी अपने पास रखो। अब हम तुमको तभी माफ करेंगे जब जनता माफ करेगी तुमको। माफी हमसे नहीं, जनता से मांगो। आप सबसे माफी मांगते हैं हम, प्लीज हमको माफ कर दीजिए, प्लीज।